हेलो एवरीवन, हाउ ऑल आर यू? आई थिंक यू विल बी फाइन इन योर प्लेस. सो हम फिर से अपना एक नया लेसन स्टार्ट करेंगे, बट उससे पहले वी मस्ट नो दैट दिस लेसन बिलोंग्स टू कल्चर यूनिट. सो बेसिकली इन दिस यूनिट वी विल टॉक अबाउट डिफरेंट कल्चर्स, राइट? सो स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट सेक्शन ऑफ दिस लेसन रीडिंग ए दैट इज टैटूज. Now you can see on your screen there are different types of tattoos, right? You can see. And this thing is very commonly known to all of you because nowadays it's become a trend or a fashion, right? So nowadays it become a trend and a fashion, but it is not the thing which come recently. Actually, this is the thing which is kind of heritage we are getting or we got. And now the people, actually the celebrity kind of people have started doing this, and now the people like us, hai na, are following those celebrities. So in detail we will know about this lesson and who are the people we talk about, but the first and foremost thing, this is an article by Sang Mitra Boraha and it is given on Times of India, June 12, 2010. So अभी जो आप पढ़ेंगे एक आर्टिकल पढ़ेंगे जिस आर्टिकल का नाम है टैटूज और ट्राइबल हेरिटेज. ट्राइबल आप जानते हैं, ट्राइबल एरिया, येस ऑफ कोर्स, ऐसी जनजाति जो जंगलों में रहते हैं उन्हें हम ट्राइबल या आदिवासी कहते हैं, राइट? अब हेरिटेज क्या होता है? हेरिटेज तो होता है वो समथिंग दैट इज हैंडेड डाउन फ्रॉम द पास्ट एज अ ट्रेडिशन. ऐसी चीज़ें जो हमको पुराने लोगों से मिली है एक ट्रेडिशन के रूप में, राइट? उसे हम क्या कहते हैं? एक हेरिटेज कहते हैं. तो आइए बिफोर स्टार्टिंग दिस लेसन फर्स्ट गो थ्रू द ऑडियो क्लिप ऑफ दिस लेसन एंड देन वी विल कम टू द लेसन एंड अंडरस्टैंड दिस लेसन वर्ड बाय वर्ड एंड पैराग्राफ बाय पैराग्राफ. यूनिट 5, कल्चर. रीडिंग ए. टैटूज अ ट्राइबल हेरिटेज. सेंचुरीज बिफोर रॉक स्टार्स एंड सेलिब्रिटीज, टैटूज वर यूज्ड by tribal men and women across the world, whether it was the Maoris of New Zealand or the Apatanese of Arunachal Pradesh, to mark out identity and territory. On his orchid profile, Michi Laling, a 20-year-old Delhi University student, describes himself as a free soul with strategically placed tattoos and body piercing. Ink, in fact, runs in Michi's blood. Back in his village in Arunachal Pradesh's Zairo Valley, his 80-year-old grandmother also wears a tattoo, though for entirely different reasons. While body art is a fashion statement for Michi, his grandmother was forced to get her face tattooed when she was barely 8. Centuries before, it became an accessory for rock stars and celebrities, Arunachal Pradesh's Apatani tribe, to which Michi belongs, was tattooing its women folk to make them unattractive to rival tribes in neighboring districts who might otherwise abduct their prettiest women. Today's quintessential fashion statement, a tattoo, was a way to protect the identity of various tribes, revealing a rich and airy intersection of primitive art and violence. Apatani women were often abducted by the neighboring Nishi tribesmen for their beauty. So, to make themselves look unattractive, they tattooed their faces and wore huge circular nose plugs, says S.K. Barwa, an anthropologist who has researched on the tribes of Arunachal Pradesh for more than 30 years. Though not many women
born in the last 3 decades have chosen to get their faces inked, the inhuman practice was banned by the government in the 70s. Elderly Apatni women can still be seen with a thick blue line running from their forehead to the tip of the nose and 6 smaller lines on their lower chin. The Apatni tattooing procedure used to be a very painful affair. Unlike the state-of-the-art tattoo guns and ink used today, the Apatanis used thorns to cut the skin and shut mixed in animal fat for the dark blue color. The wounds were allowed to get infected so that the tattoos became larger and clearer. The Apatanis are not the only tattooed tribe in northeastern India. The head-hunting Konyaks of Nagaland used to tattoo their faces like headhunters from the Philippines, Taiwan, and other Pacific islands. Facial tattoos were marks of the head taker, the various designs indicating the person's prowess in battle and his head count, write Aditya Arya and Vibha Joshi in their book, Land of the Nagas. Researchers also say that tattoos helped establish tribal identity besides enabling recognition after death in a war or a fatal accident. Facial tattooing was prevalent among Nokts and Wanchus of Arunachal as well. The married women of the Shingpho tribe, found both in Assam and Arunachal, were tattooed on both legs from the ankle to the knee, while the men tattooed their limbs, while unmarried Shingpho girls were barred from wearing a tattoo. With the modernization and urbanization of Northeast India, over the decades, the tattoo culture has shifted significantly. The traditional patterns may have been replaced by modern motifs, but the meaning behind the pain-inducing practice hasn't changed much. Just like today's city-bred youth, Nagas regarded tattoos as a sign of strength, courage and virility because of pain associated with it. Indian tribes are not the only ones that tattooed themselves. The Ainu of Japan traditionally wore facial tattoos. Today, one can find Berbers of Tamazgha, North Africa, Maoris of New Zealand, Arabic people in East Turkey and the Atayal of Taiwan with facial tattoos. The practice was widespread among Polynesian peoples and among tribes in the Philippines, Borneo, Samoa, and Cambodia. Despite some taboos surrounding tattooing, the art continues to be popular in many parts of the world. Okay, now coming to the lesson, tattoos or tribal heritage, मैंने इस word की meaning आपको बता दी है. Now coming to the paragraph first, centuries before rock stars and celebrities, tattoos are used by tribal men and women across the world. Whether it was the Maoris of New Zealand or the Apatanis of Arunachal Pradesh to mark out identity and territory. तो कहने का मतलब है दशकों पहले, ठीक है, हमने देखा है कि अभी हमारे रॉक स्टार्स और सेलिब्रिटीज़ क्या करते हैं, टैटूज़ करवाते हैं टू बी ट्रेंडी, है ना, कुछ फैशन में कुछ नया लाने के लिए. बट एक्चुअली दिस टैटू वर यूज्ड बाय ट्राइबल मैन, है ना, इन लोगों के द्वारा यूज़ किया जाता था, ट्राइबल मैन एंड वुमेन के द्वारा. और ये केवल एक जगह में नहीं है, ऑल ओवर द वर्ल्ड ट्राइबल पीपल यूज टू
draw it or used to make it on their body, hai na? Whether it was the Maoris of New Zealand or the Apatnis of Arunachal Pradesh. Chahe aap keh le ki New Zealand ke Maoris ki baat kare ya Arunachal Pradesh ke Apatni ki baat kare, ye isliye banaye jaate the. It has been marked to notice out the identity, ताकि उनकी पहचान बनाई जा सके, राइट, कि वो किस इलाके को बिलोंग करते हैं, फ्रॉम विच टेरिटरी दे आर, है ना? आगे देखते हैं. ऑन हिज ऑर्कुट प्रोफाइल, मिशी लेलिंग, 20 ईयर ओल्ड दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट, डिस्क्राइब हिमसेल्फ एज अ फ्री सोल विथ स्ट्रैटेजिकली प्लेस्ड टैटूज एंड बॉडी पियर्सिंग. इंक इज इन फैक्ट रन्स इन मिशीज ब्लड. Back in his village in Arunachal Pradesh, Zero Valley, his 80-year-old grandmother also wears a tattoo, though for entirely different reason. While body art is a fashion statement for Mishi, his grandmother was forced to get her face tattooed when she was barely 8. So now in this paragraph, the narrator or the writer is talking about a boy named Mishi Lalinga, who is 20 year old, and he says himself that he is a free soul, right, totally free soul, and he tattooed his body, each and every part of body specifically, and he wear body piercing also. He has done body piercing also. Now, why he wear that is totally different. His grandmother also wear tattoo, and it is entirely different reason, just because of different reason only, hai na? For him, tattoo is just for fashion only, right? It is a fashion statement for him only. But for the grandmother, she has been forced to get her face tattoos. Unko force kiya gaya tha taki unke chehre par kuch tattoo banaya ja sake. When she was barely 8, jab wo mushkil se 8 varsh ki thi. Ab kyun? Aisa kyun? Centuries before, it became an accessory for rock stars and celebrities. Arunachal Pradesh Apatni tribe, to which Mishi belongs, was tattooing its women folk to make them unattractive to rival tribes in neighboring districts. So, कहने का मतलब यही है कि दशकों पहले क्या होता था, जब ये रॉक स्टार्स आए, सेलिब्रिटीज आए, इनके लिए एक फैशन स्टेटमेंट बन गया था. लेकिन बाद में क्या हुआ, अरुणाचल प्रदेश के अपातनी ट्राइब, जहाँ से ये मिशी बिलोंग करता है, उसके जो ट्राइबल एरिया से जो वुमेंस हैं, स्पेशली फीमेल्स को ये क्या किया जाता था, टैटू किया जाता था टू मेक देम अनअट्रैक्टिव, टू लुक सो दैट दे कैन लुक सो अनअट्रैक्टिव. वो बहुत ही अनअट्रैक्टिव दिखते हैं. आज हम क्या करते हैं, बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, और टैटू भी यदि हम करते हैं तो ऐसे प्लेसेस पे करते हैं टू मेक अस सो फैशनेबल, सो मीन्स सो अट्रैक्टिव, सो ब्यूटिफुल. बट उस समय जो ट्राइबल एरियाज में ये ट्राइब्स इस तरह के टैटू वर्क करते थे, वो स्पेसिफिकली इसलिए करते थे ताकि वो वुमेंस जो हैं उनकी वो अनअट्रैक्टिव दिखे. अब क्यों? टू मेक देम सेफ फ्रॉम द राइबल ट्राइब्स, जो पास के जो नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट्स के जो राइवल ट्राइब्स थे, उन लोगों से बचा के रखने के लिए करते थे. हु माइट अदरवाइज अडक्ट देयर प्रिटीएस्ट वुमेन, नहीं तो क्या होगा, वो लोग क्या करेंगे, आएंगे और उनकी ट्राइब पर हमला करेंगे, और साथ ही साथ वहाँ की जो खूबसूरत जो प्रिटीएस्ट वुमेन हैं उनको क्या करके ले जाएंगे, अगवा करके ले जाएंगे, राइट. तो ये डर था उन लोगों में, दैट्स वाई दे वॉट डिड, उन्होंने क्या कर दिया, उन लोगों ने अपने जो ट्राइब की विमेंस हैं उनके फेस को टैटू करना स्टार्ट कर दिया, जिससे कि वो बिल्कुल अनअट्रैक्टिव दिखना चालू कर दें. टुडेज क्विंसटेंशियल फैशन स्टेटमेंट, अ टैटू वॉज अ वे टू प्रोटेक्ट द आइडेंटिटी ऑफ वेरियस ट्राइब्स, रिवीलिंग अ रिच एंड एरी इंटरसेक्शन ऑफ प्रिमिटिव एंड वॉयलेंस. तो ये स्टेटमेंट का कहना क्या है, आज
जो बहुत ही बहुत बड़ा फैशन स्टेटमेंट बन गया है, टैटू वर्क, ठीक है। ये पहले लोग क्यों यूज़ करते थे? ताकि अपने ट्राइब्स की आइडेंटिटी को सिक्योर और सेफ करके रख सके अदर ट्राइबल पीपल से, सो दैट दे कैन हैव अ रिच कल्चर, दे कैन रिवील अ रिच कल्चर। बट दिस काइंड ऑफ इंटरसेक्शन आर सो प्रिमिटिव एंड सो वायलेंट। लेकिन इस तरह का जो टैटू वर्क वो उनके बॉडी पर करते थे, ये बहुत ही ज़्यादा एक वायलेंट वर्क होता था और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता था, बहुत ही ज़्यादा दर्दनाक होता था, राइट। अपातनी वुमेन वेयर ऑफन अबडक्टेड बाय द नेबरिंग, अक्सर होता था कि अपातनी वुमेन्स को जो नेबरिंग राइवल ट्राइबल एरिया के लोग थे वो ले जाते थे। तो निशी ट्राइब्समैन फॉर देयर ब्यूटी, जस्ट बिकॉज दे वर सो ब्यूटिफुल, इस तरीके से हमेशा होता था। और कौन लोग थे वो? नेबरिंग ट्राइबल कौन थे? निशी ट्राइब मैन थे। सो टू मेक देमसेल्फ लुक अनअट्रैक्टिव दे टैटूड देयर फेस एंड वोर ह्यूज सर्कुलर नोज प्लक्स। और उन्होंने क्या किया? उन्होंने क्या किया? अब इन चीज़ों से बचने के लिए, ताकि अपने ट्राइब की जो खूबसूरत यानी प्रिटीएस्ट वुमेन को बचाने के लिए, उन्होंने क्या किया? उनके फेस को टैटू करना स्टार्ट किया। और साथ ही साथ उन्होंने बहुत बड़े बड़े सर्कुलर नोज पिंस उनको पहनाना चालू कर दिए थे, राइट। सेज एस के बोराहा, एन आर्थ्रोपोलॉजिस्ट who has researched on the tribes of Arunachal Pradesh for more than 30 years. तो ये कौन कह रहा है? एक्स के बोराहा सर कह रहे हैं, ये एंथ्रोपोलॉजिस्ट है। ये ऐसे लोग होते हैं जो डिफरेंट कल्चर्स पर स्टडी करते हैं, रिसर्च वर्क करते हैं और उसके बाद अपनी एक रिपोर्ट तैयार करते हैं उसके बारे में, राइट। तो इन्होंने 30 साल तक इन ट्राइबल पीपल पर, इन ट्राइबल एरियाज पर रिसर्च किया हुआ है। दो नॉट मेनी वुमेन बॉर्न इन द लास्ट 3 डिकेड्स हैव चोजन टू गेट देयर फेस इंक्ड, द इनह्यूमन प्रैक्टिस वॉज बैंड बाई द गवर्नमेंट इन द 70s। हालांकि क्या हुआ है कि लगभग 3 दशकों से, है ना, यहाँ पे जो जन्म लेने वाली महिलाएं हैं, विमेंस हैं, दे आर नॉट इवन फोर्स टू इंक देयर फेस। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट ने 70s से यहाँ इन चीज़ों को बैन कर लिया है, बिकॉज दीज आर द प्रैक्टिसेस विच आर टोटली इनह्यूमन। एल्डरली अपातनी वुमेन कैन स्टिल बी सीन विद अ थिक ब्लू इंक लाइन रनिंग फ्रॉम देयर फोरहेड टू द टिप ऑफ द नोज एंड 6 स्मॉलर लाइन्स ऑन देयर लोअर चिन। कहने का मतलब ये है कि जो एल्डरली मतलब बुजुर्ग अपातनी लेडीज हैं, आप उनको देख सकते हैं कि उनके फेस पर जो एक ब्लू लाइन होती है वो उनके फोरहेड से नोज तक आती है। ये पूरी एक मोटी सी लाइन खींची जाती है इंक से, और यहाँ पे मतलब उनके चिन पे, दिस पार्ट ऑफ द फेस, यहाँ पे 6 लाइंस अलग से उनको क्या किया जाता है, दिया जाता है, ताकि वो मोर अनअट्रैक्टिव लगे। बट दिस हैज़ बीन बैंड since last 3 decades। तो लगभग 30 सालों से ये काम जो है वो, अब अगर होता भी है तो केवल उन फीमेल्स के एक्सेप्टेंस से, अगर वो इस चीज़ के लिए राज़ी हैं देन ओनली दे कैन डू। बट ऐसा होना अब लगभग बंद हो गया है, ऐसा नहीं होता है। द पातनी टैटूइंग प्रोसीजर यूज टू बी अ वेरी पेनफुल अफेयर। तो ये जो भी काम था, मतलब जिस तरीके से भी टैटू वर्क किया जाता था, बहुत दर्दनाक हुआ करता था। अनलाइक द स्टेट ऑफ द आर्ट टैटू गन्स एंड इंक यूज टूडे, आज के जैसा नहीं है कि मतलब वेरी टेक्नोलॉजिकली साउंड आर्ट गन आने लग गई है और बहुत ही स्पीड में बहुत खूबसूरत सा टैटू वो लोग बना लेते हैं। पहले ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद फिर जल्दी जल्दी इंक फिल कर देते हैं और वो थोड़ा लेस पेनफुल होता है। हालांकि वो भी पेनफुल होता है बट कंपेरेटिवली लेस होता है, ऐसा नहीं है। तो अब यहाँ के जो कल्चर में जो वर्क होता था, टैटू का जो प्रोसीजर था, इट इज़ टोटली डिफरेंट एंड दैट इज़ टू सो पेनफुल एट दैट टाइम, राइट। द अपातनीज यूज थॉर्न्स टू कट द स्किन, ये क्या करते थे? कांटों को यूज़ करते थे स्किन को कट करने के लिए। यहाँ 6 लाइन्स खींचना है तो कांटों को, बड़े बड़े नुकीले कांटों को
बड़े बड़े नुकीले कांटों को यूज किया जाता था और उसको स्किन को कट किया जाता था. सोचिए कितना पेनफुल होता होगा. एंड देन सूट मिक्सड इन एनिमल फैट फॉर द डार्क ब्लू कलर. और सूट एक प्रकार का केमिकल होता है जिसे एनिमल के फैट में मिक्स किया जाता है जो आगे चल के क्या होता है डार्क ब्लू कलर में आता है. ठीक है. द वूंड्स वेर अलाउड टू गेट इन्फेक्टेड. और जो वहाँ पे घाव बनते थे उनके चेहरों पर उनको खराब होने के लिए इन्फेक्टेड होने के लिए छोड़ दिया जाता था. तभी वहाँ पे क्या होता था सो दैट द टैटूज बिकम लार्जर एंड क्लियर. तभी वो क्या होगा टैटू मोर विजिबल होगा मोर लार्जर होगा एंड मोर क्लियरर टू ईच एंड एवरी वन होगा. मतलब वहाँ की जो बेसिकली विमेंस हैं उनको राइवलरीज से बचाने के लिए इस तरीके का उनके साथ किया जाता था विच इज़ वेरी इनह्यूमन एक्टिविटी स्टिल दे वर डूइंग अर्लियर. राइट नाउ द पातनीज आर नॉट द ओनली टैटू ट्राइब इन नॉर्दर्न नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया. है ना. तो अपातनी जो है केवल ऐसी ट्राइबल या ट्राइब नहीं है जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाई जाती है जो टैटू वाला वर्क करती है बल्कि द हेड हंटिंग कोनियंग्स ऑफ नागालैंड यूज टू टैटू देयर फेसेस लाइक हेड हंटर्स फ्रॉम द फिलीपींस. लेकिन जो कोनियंग्स है नागालैंड के वो अपने फेस को टैटू करते हैं जैसे कि फिलीपींस के हेड हंटर्स करते थे और ताइवान के करते थे तो उनको कॉपी करते हैं वो लोग. लाइक फेशियल टैटूज वर मार्क ऑफ द हेड टेकर द वेरियस डिजाइंस इंडिकेटिंग द पर्सन प्रोवर्स इन बैटल एंड हिज हेड काउंट. तो कहने का मतलब है फेशियल टैटू जो होता है उसको एक बहुत बड़े अच्छी बात मानी जाती थी. हेड टेकर मतलब किस तरीके से उन्होंने अपने राइवल्स को हराया और कितने लोगों को मार गिराया. और वो जो डिज़ाइंस होती थी उसको इस तरीके से बनाया जाता था कि जितने हेड काउंट्स मतलब जितने लोगों का गला उन्होंने काटा या जितने लोगों को मारा है उन लोगों ने बैटल में एट दैट प्रोसेस उतने लोगों के लिए वो लोग एक चिन्ह छोड़ते थे. राइट. तो दिस वाज द प्रोसेस. और इस तरीके से कोयंग्स ऑफ नागालैंड जो है वो अपने टैटूज बनवाया करते थे. आगे देखते हैं. आदित्य आर्या ने और विभा जोशी ने अपने एक बुक लिखी है नेम्ड लैंड ऑफ नागास. राइट. रिसर्चर्स ऑल्सो से दैट टैटूज हेल्प इस्टैब्लिश ट्राइबल आइडेंटिटी बिसाइड्स इनेबलिंग रिकॉग्निशन आफ्टर डेथ इन अ वॉर और अ फैटल एक्सीडेंट. जस्ट लाइक दे वे फाइटिंग इन द वॉर एंड समवन डाइड so these tattoos only help to recognize the person that person who died belongs to which tribal area. है ना. मतलब जो इंसान मर चुका है वो किस tribal area को belong करता है ये उनके face के tattoo से identify होता था. facial tattooing was prevalent amongst Noctas and Vanchos of Arunachal as well. तो इन लोगों के बीच में ही में भी पाया जाता था. The married women of Shingpho tribe found both in Assam and Arunachal were tattooed on both legs from the ankle to the knee. While the men tattooed their limbs, while unmarried Shingpho girls were barred from wearing a tattoo. तो कहने का मतलब है जो सिंगपो की ट्राइबल एरिया की विमेंस थी जो शादीशुदा है मैरिड विमेंस थी दे वेयर द टैटू फ्रॉम द लेग्स टू एंकल. है ना. लेग्स में पहनते थे मतलब वेयर करते थे मतलब बनवाना उनको. तो कहाँ से एंकल से नी तक करते थे. और जो मेन थे उन्होंने वो टैटू कहाँ किया था अपने लिम्स पे किया था. और जो वहाँ की कुंवारी लड़कियाँ थी राइट सिंगपो की जो गर्ल्स थी उनको टैटू वेयर नहीं करना था केवल आफ्टर मैरिज दे वेर अलाउड टू वेयर द टैटू. राइट. विद द मॉडर्नाइजेशन एंड अर्बनाइजेशन ऑफ नॉर्थ ईस्ट इंडिया ओवर द डिकेड्स द टैटू कल्चर हैज शिफ्टेड सिग्निफिकेंटली. तो जैसे ही मॉडर्नाइजेशन हुआ और उसके बाद अर्बनाइजेशन हुआ तो जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया है ना वो इन दशकों के बाद यहाँ पे जो टैटू का कल्चर है वो बहुत डिफरेंट तरीके से चेंज हो गया. द ट्रेडिशनल पैटर्न्स मे हैव बीन रिप्लेस्ड बाय द मॉडर्न मोटिव्स. कहने का मतलब है बिकॉज ऑफ व्हाट रीजन दे यूज टू वेयर टैटूज द मोटिव्स बिहाइंड दैट आर टोटली वैनिश्ड नाउ इट द मॉडर्न मोटिव्स हैव टुक प्लेस
टू वेयर टैटू, है ना. अब मॉडर्न मोटिव्स आ गए थे, क्यों, रीजन चेंज हो गया था, कहने का मतलब ये है टैटू वेयर करने का. बट द मीनिंग बिहाइंड द पेन इंड्यूसिंग प्रैक्टिस हैजंट चेंज मच. जस्ट लाइक टूडे सिटी ब्रेड यूथ नागास रिगार्ड टैटू एज अ साइन ऑफ स्ट्रेंथ करेज एंड विरिलिटी बिकॉज ऑफ द पेन एसोसिएटेड विथ इट. लेकिन जो दर्द है वो पेन है, वो अभी उसमें उतना डिफरेंस नहीं आया. ये सब कॉर्स पेन तो होता ही है उसमें. तो यहाँ पे जो नागास थे वो इसीलिए ये टैटू वेयर करते थे, ये दिखाने के लिए कि वो उतने करेजियस हैं, उनमें कितना स्ट्रेंथ है, हाउ स्ट्रॉन्ग दे आर, बिकॉज इस टैटू के साथ एक डिफरेंट लेवल का पेन जुड़ा हुआ था इसमें. मतलब वो कितना दर्द सहन कर सकते हैं, वो अपना करेज दिखाते थे, राइट. इंडियन ट्राइब्स आर नॉट द ओनली वंस दैट टैटू देमसेल्फ. तो केवल इंडिया में ही नहीं, मतलब इंडिया के आदिवासी ही केवल ऐसे नहीं हैं जो टैटू करवाते हैं, बल्कि द आइनू ऑफ जापान ट्रेडिशनली वोर फेशियल टैटूज, राइट. तो जापान का आइनू के जो ट्राइबल एरियाज के लोग हैं वो भी फेशियल टैटू कराते हैं. टुडे वन कैन फाइंड बर्बर्स ऑफ तमजागा नॉर्थ अफ्रीका, मेओरीज ऑफ न्यूजीलैंड, अरेबिक पीपल इन द ईस्ट टर्की एंड द अतायाल ऑफ ताइवान विथ फेशियल टैटूज. तो यहाँ पर भी आप फेशियल टैटूज के लोगों को पा सकते हैं या देख सकते हैं. द प्रैक्टिस वॉज वाइड स्प्रेड अमंग पॉलिनेशियन पीपल्स एंड अमंग ट्राइब्स इन द फिलीपींस, बोरिनो, समोआ एंड कम्बोडिया. तो इस तरह के टैटू वर्क को यूज़ करना अब इन लोगों में भी फेमस हो गया है, जैसे कि फिलीपींस के लोग, बोरिनो के लोग, समोआ के लोग और कम्बोडिया के लोग. डिस्पाइट सम टैटू सराउंडिंग टैटूइंग, द आर्ट कंटिन्यूज टू बी पॉपुलर इन मेनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. तो हालांकि यह एक कहीं कहीं ट्रेडिशन है, इसके अलावा भी जो अलग भाग में जहाँ पे टैटू नहीं हुआ करता था, अब वो लोग भी टैटू कराते हैं जस्ट फॉर अ फैशन स्टेटमेंट. जस्ट बिकॉज ऑफ दिस, दिस टैटू आर्ट इज बिकमिंग मोर एंड मोर पॉपुलर इन मेनी पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. सो दिस इज ऑल अबाउट दिस लेसन एक्सप्लेनेशन, राइट. नाउ कमिंग टू द वर्ड मीनिंग ऑफ दिस लेसन, वर्ड मीनिंग ऑर्कुट. जैसे कि आप जानते हैं फेसबुक एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, वैसे ही ऑर्किट कुछ समय पहले एक सोशल नेटवर्किंग साइट होता था. प्रोफाइल जो होता है स्केच होता है. फ्री सोल मतलब, कहने का मतलब है एक बोल्ड और डेयरिंग पर्सन बताना अपने आप को. स्ट्रैटेजिकली मतलब पर्पसफुली, है ना. और राइवल मतलब एनिमी. एबडक्ट मतलब किडनैप करना. क्विंटेंशियल मतलब आइडल और मॉडल. एरे मतलब स्ट्रेंज, ऑड. और इंटरसेक्शन मतलब कॉम्बिनेशन. सो आगे हम देखते हैं सूट. सूट एक ब्लैक पाउडर होता है दैट कम्स फ्रॉम बर्निंग थिंग्स, ठीक है. उसके बाद है प्रोवस. प्रोवस मतलब होता है स्किल और एबिलिटी. मोटिव्स मतलब डिज़ाइंस. अलग डिज़ाइंस हो गए हैं, पहले के डिज़ाइंस अलग थे, आज के डिज़ाइंस अलग हैं. और आज जो है वो लोगों की टैटू बनाने के लिए सोच अलग है, पहले उनकी सोच अलग थी, राइट. और देन वर्लिटी. वर्लिटी मीन्स स्ट्रेंथ. सो दिस इज फ्रॉम द वर्ड मीनिंग पार्ट ऑफ दिस सेक्शन. मूविंग टुवर्ड द कॉम्प्रिहेंशन ऑफ दिस लेसन. टैटू. आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. अ पाटनी वुमन वेर ब्यूटिफुल. पिक आउट द लाइन फ्रॉम द टेक्स्ट विच कन्वेज दिस. तो क्वेश्चन का मीनिंग ये है कि जो अपाटनी वुमेन है वो बहुत ब्यूटीफुल थी, राइट. तो यहाँ पे आपको आपके टेक्स्ट से मतलब लेसन से उन टेक्स्ट को निकालना है जो कि ये मैसेज को कन्वे करते हैं. तो अपाटनी वुमेन वेयर ऑफन एबडक्टेड बाई द नेबरिंग निशीज ट्राइब्समैन फॉर देयर ब्यूटी. सो टू मेक देमसेल्फ टू अनअट्रैक्टिव दे टैटूड देयर फेसेस एंड वोर ह्यूज सर्कुलर नोज प्लक्स. दिस लाइन्स गिव्स द क्लियर आइडिया दैट द पाटनी वुमन वेर ब्यूटिफुल. सो सीधी सी बात है भाई, मैंने एट द टाइम ऑफ एक्सप्लेनेशन आई हैव टोल्ड यू दैट कि जो पाटनी वुमन थी उनको क्या करते थे, जो निशी ट्राइब्समैन थे वो उनकी ब्यूटी से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होकर के क्या करते थे, उनको एबडक्ट करके ले जाते थे, मतलब उनको किडनैप कर लेते थे, राइट. और इसलिए वो अनअट्रैक्टिव दिखने के लिए क्या करते थे, वो बहुत सारा टैटू अपने फेस पे करवाते थे और
सर्कुलर नोज प्लग्स पहन दे दे. इज टैटूइंग स्टिल प्रैक्टिस्ड इन अरुणाचल प्रदेश? सब्सटेंशिएट योर आंसर फ्रॉम दिस टेक्स्ट. तो क्या टैटू अभी भी अरुणाचल प्रदेश में प्रैक्टिस किया जाता है? तो हाँ, अभी भी अरुणाचल प्रदेश में ये टैटू इज प्रैक्टिस टिल नाउ. द पैटर्न हैव चेंज बट इट स्टिल एग्जिस्ट. कि पैटर्न तो चेंज हो गया है लेकिन अभी भी एग्जिस्ट है. वॉट इज इस टैटूइंग कॉल्ड इन योर लोकल लैंग्वेज? डू यू फाइंड पीपल टैटूइंग टूडे? हाउ डू दे गेट दीज टैटूज? तो लोकल लैंग्वेज में टैटू को क्या कहा जाता है? डू यू फाइंड पीपल टैटूइंग टूडे? क्या आप अभी भी लोगों को टैटू कराते देखते हैं? हाउ डू दे गेट दीज टैटूज? वो कैसे इन टैटूज को कराते हैं? बेसिकली क्वेश्चन ये है. तो आंसर इज येस, आई फाउंड मेनी पीपल गेटिंग टैटूड देमसेल्व्स. इट इज नाउ कंसीडर्ड एज अ साइन ऑफ फैशन. दीज पीपल गेट टैटूज गेट डन बाई लोकल टैटू मेकर्स. What is the name of the book written by Aditya Arya and Vibha Joshi? At the time of explanation, I have told you कि ये जो book का नाम है ये आपको question answer में पूछा जाएगा. So I hope आपको remember होगा. Still I will give the answer for you. And the book name is Land of the Nagas. Question number 5th, how are modern day tattoos different from the traditional tattoos? कि modern day का जो tattoo है वो किस तरीके से traditional tattoo से different है? तो modern day tattoos are different in their forms and types from the traditional tattoos. Traditional tattoos जो थे वो thorns को लेकर के क्या किया जाता था, skin को cut किया जाता था और जो suit होता था उसको animal fat में mix करके उस स्किन के पार्ट में जैसे कट किया गया उस पर लगाया जाता था सो दैट ये डार्क ब्लू कलर में आ जाए. वाइल द मॉडर्न डे टैटूज आर मेड बाय यूजिंग इंक, राइट? ट्रेडिशनल टैटूज प्रेजेंट स्ट्रेंथ, करेज, वरिलिटी, बट मॉडर्न डे टैटूज वेर एसोसिएटेड विद फैशन. नेक्स्ट क्वेश्चन, इज टैटूइंग हार्मफुल फॉर द बॉडी? राइट टू प्रिकॉशंस दैट नीड टू बी टेकन बिफोर गेटिंग अवर सेल्फ टैटू. तो येस, टैटू इज हार्मफुल फॉर द बॉडी एज इट कॉजेज अ लॉट ऑफ पेन. इफ वन डिसाइडेड्स टू गेट टैटू देन ही शी मॉइस्चराइज द स्किन एंड यूज सोप एंड वाटर टू कीप द स्किन क्लीन. तो येस, ये जो है बहुत ही हार्मफुल है. तो आई होप आप लोग ये सब अभी ना कराएं और जब भी टैटू कराएं तो उस समय अपने स्किन को अच्छे से क्लीन एंड क्लियर रखें विद द हेल्प ऑफ सोप एंड शैम्पूज, माइल्ड शैम्पूज, राइट? और उसको बार बार मॉइस्चराइज करना बहुत ज़रूरी है, राइट? नाउ द अनदर क्वेश्चन, दैट इज अनमैरिड सिंगापोर गर्ल्स वेयर बियर्ड फ्रॉम वियरिंग ए टैटू. आर देयर एनी सच रिस्ट्रिक्शंस इन द प्रेजेंट सोसाइटी फॉर द अनमैरिड गर्ल्स? इफ यस, व्हाट आर दे? तो जो सिंगापुर की अनमैरिड गर्ल्स थी उनको जो है टैटू नहीं पहनना होता था. तो अभी भी हमारे प्रेजेंट सोसाइटी में ऐसा कुछ अनमैरिड गर्ल्स के लिए है क्या? तो यस, देर आर सम पीपल हु स्टिल पुट रिस्ट्रिक्शंस ऑन द अनमैरिड गर्ल्स वेयरिंग टू रिंग्स बिफोर इट इज़ नॉट अलाउड इन सम कल्चर. तो बहुत से हमारे इंडियन कल्चर में जैसे कि कुछ लोग जो है टू रिंग्स पहनते हैं बिफोर मैरिज, बट बेसिकली अगर आप देखें तो टू रिंग्स और पायल, सिंदूर, मंगलसूत्र, ये जो सारी कॉमन चीज़ें हैं हमारी कल्चर की वो आफ्टर मैरिज ही जो गर्ल्स है वो वेयर करती है, राइट? देर आर मेनी अदर थिंग्स इन वेरियस कल्चर दैट इम्पोजेज रिस्ट्रिक्शन ऑन द अनमैरिड गर्ल्स. नाउ कमिंग टू द वोकैबुलरी पार्ट ऑफ दिस लेसन, अपोजिट वर्ड्स, यू हैव टू राइट द अपोजिट वर्ड्स. सो द वर्ड्स आर ऑन योर स्क्रीन. फर्स्ट वर्ड निगलेक्ट, द अपोजिट वर्ड इज प्रोटेक्ट, हार्मलेस, हार्मफुल, रिलीज, एबडक्ट, वीकनेस, स्ट्रेंथ, जॉय, पेन. ओके, सफिक्स एंड प्रीफिक्स. सफिक्स एंड प्रीफिक्स को जानने से पहले देख लेते हैं सफिक्स क्या होता है, प्रीफिक्स क्या होता है. प्रीफिक्स जो होता है जो वर्ड जो छोटा एक छोटा पार्ट ऑफ वर्ड जो है वो किसी वर्ड के सामने लगता है और एक नया मीनिंग देता है, उससे हम प्रीफिक्स कहते हैं. इसे हम किस तरीके से याद कर सकते हैं? प्री बर्थडे सेलिब्रेशन. तो हम बर्थडे के पहले जो सेलिब्रेशन करते हैं उसे हम प्री कहते हैं. और किसी भी वर्ड के बाद में जब हम कोई एक वर्ड लगा के उसे कंप्लीट करते हैं दैट इज कॉल्ड सफिक्स, राइट? तो प्रीफिक्स और सफिक्स आई होप अब आप लोग को क्लियर होगा. तो अगर जूलॉजी की बात करें, एक क्वेश्चन दिया है, व्हाट डू यू कॉल समवन हु स्टडीज जूलॉजी? उसको आप क्या कहेंगे जो जूलॉजी पढ़ता है? तो ये उसको जूलॉजिस्ट कहते हैं. जैसे कि आप देख रहे हैं इस जो है IST, ये एट द बैक साइड ऑफ दैट वर्ड ऐड हुआ है, तो दिस इज सफिक्स, राइट?
Okay, so this is from this lesson. I hope you will be able to understand the things, and I hope आपको ये lesson समझ में आया होगा. We will continue the another lesson, and we'll meet again here only. Thank you so much. Take care. Bye.